दोस्तों, एक प्यारी सी बिल्ली थी जिसे सब मोटी कैट कहते थे। उसे खाना, सोना और घूमना बहुत पसंद था। वो बहुत खुश थी अपनी लाइफ में। लेकिन दोस्तों, लोगों ने उसे परेशान करना शुरू कर दिया। कितनी मोटी हो गई हो, अपनी सेहत का ख्याल करो। ये सब सुन के मोटी कैट उदास हो गई। उसने सोचा, अब मैं खुद को बदलूंगी। वो रोज सुबह उठकर योगा करती, जिम जाती और खूब मेहनत करती और सेहतमंद खाना खाती। दोस्तों, उसने खूब मेहनत की और वो एक चाक चौबंद और ताकतवर इंसान बन गई। लोग उसे देख के कहते हैं, वाओ कितनी स्मार्ट बिल्ली है। देखो मोटी सी कैट ने अपने आप को कैसे चेंज किया।